नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आपको लगातार खांसी रहने की शिकायत रहती है और कई प्रकार की महंगी दवाइयाँ लेने के बाद भी आपकी खांसी मंद नहीं होती, तो आज मैं आपको एक ऐसा पुराना नुस्खा बताएंगे जिसका इस्तेमाल करने के 2 दिन बाद आप देखते हैं कि आपकी खांसी धीरे धीरे बंद हो जाती है। वह आपको कभी भी जीवन में खांसी होने की शिकायत नहीं होती है। तो दोस्तों, ये नुस्खा बनाने के लिए आपको 1 चम्मच शहद के अंदर 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर और 1/4 चम्मच हल्दी डाल लेनी है। अब इन तीनों को आपस में मिला लें। मिलाने के बाद जब भी आप सोते हैं उसके आधे घंटे पहले इस पेस्ट को धीरे धीरे अपने मुंह के अंदर रखकर इनका रस चूसना है। ऐसा करने के बाद 2 दिन बाद आप देखते हैं कि ये आपके गले को आराम देकर आपको होने वाली खांसी को 3 से 4 दिन में जड़ से ख़त्म कर देती है।